ये देखो जी आल्टो, इसका एक्सल खुल गया है। एक टाइप आवाज आ रही थी, अब इसका एक्सल चेंज करेंगे। ये इसका एक्सल है, इसका पार्ट नंबर है और इसकी MRP इसी पे लिखी हुई है। ये नया डाल रही है, अब ये चिमटा डाल रही है, डाल कर चोट मार दे नीचे तो थोड़ी की। ये बोल्ट टाइट कर देंगे, इधर डबरी लगा दी, पैर लगा देंगे, डल गया एक्सल। ये आवाज आती चेंज करवा दिया, नहीं तो रास्ते में परेशान कर रहे हैं। टाइम पे काम करा, आवाज आती रास्ते में परेशानी नहीं होगी।